हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग जा रहे हैं राजगीर। एक सिलेरियो गाड़ी है, आज उसकी सर्विस है। तो चलिए चल के देखते हैं गाड़ी में क्या क्या है प्रॉब्लम। देखिए, ये गाड़ी लगभग बहुत बुरी कंडीशन में है, बंद थी गाड़ी पूरी। और गाड़ी को नई बैटरी लगा के हम लोग चालू कर रहे हैं। गाड़ी एकदम पूरी एकदम गंदी कंडीशन है, पूरे वायरिंग वगैरह चूहा काटे हुए है। और गाड़ी से हल्का लगता है आवाज़ भी है। चलो चेक करते हैं। देखिए, खोलते हैं, देखते हैं क्या दिक्कत है गाड़ी में। गाड़ी से कुछ कुछ आवाज़ आ रही है, पूरा गाड़ी एकदम कट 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 करके आवाज़ कर रहा है। देखते हैं आगे क्या दिक्कत है, तय होता आता है इसमें। देखिए, लगभग ये चीज़ खुल गया है पूरा। अब चेक करते हैं, स्पार्क प्लग लगा के गाड़ी को ऑन करते हैं, देखते हैं कहाँ से आवाज़ है। कहीं कैम से आवाज़ है या फिर कनेक्टिंग से आवाज़ है या फिर पिस्टन से आवाज़ है, कहाँ से आवाज़ है चेक करते हैं। लगाओ, उसमें लगाओ, 1 2 3 नंबर में लगाओ सारा चीज़। बाबू, चाबी दीजिए गाड़ी का। चालू करो, गाड़ी चालू करो। देखिए क्या आवाज़ है, ये कट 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 जो आवाज़ कर रहा है, यही यही प्रॉब्लम है गाड़ी में। और इसी को देखना है कि क्या दिक्कत है। इसका लगभग इंजन पूरा खोलना पड़ेगा। पहले हेड खोल कर देखते हैं कि गाड़ी में क्या दिक्कत है। और अभी तो हम लोग कस्टमर के घर पे हैं और इसे हम लोग अभी टोचन करके लेके जाएंगे, अपने वर्कशॉप पे लेके जाएंगे। उसके बाद इसमें पूरा चीज़ दिखवाएंगे क्या क्या दिक्कत है इसमें। इसमें कनेक्टिंग का आवाज़ लग रहा है, कनेक्टिंग वगैरह टेढ़ा हो गया है, फिर पिस्टन वगैरह का काम है। और चेक करवाते हैं। देखिए, बाकी को भी फ़िलहाल में इसको लगा देते हैं, उसके बाद फिर चलते हैं, चल के देखते हैं वर्कशॉप पे कि क्या प्रॉब्लम है इसमें। पूरा खोलना पड़ेगा अच्छे से। इसको अभी हम लोग टोचन करके लेके जाएंगे बिहार शिप में दोस्तों, बिहार शिप लेके जाएंगे। उसके बाद चेक करेंगे इसमें। और इसमें बहुत सारी वायरिंग प्रॉब्लम भी है। गाड़ी की कंडीशन बहुत ख़राब भी है, गंदी है गाड़ी पूरी। जगह जगह से चूहा वायर काटा हुआ है, चूहा का भी बहुत मतलब कि नुकसान किया गया है इसमें। चलिए, इसको लेके हम लोग, देखिए हम लोग लेके आ गए हैं इसको अपने वर्कशॉप पे। इसको भी पूरे इंजन को उतारेंगे और इसको चेक करे बनाएंगे। देखिए, पूरा नीचे का आपका चैम्बर वगैरह खुल गया है, पूरा इंजन उतारेंगे इसका। देखिए, पूरा इसका इंजन उतर गया है नीचे। ये सारा चीज़ खुलेगा, बाहर को निकलेगा। इसमें लगभग हम लोगों ने खुलवाया था तो हमें तो लगा था कि कनेक्टिंग वगैरह डाल के ठीक हो जाएगा, लेकिन लग रहा है कि 1 2 3 पिस्टन भी है जो कि पूरा मतलब कि ये खुरुच दिया है हमारे बियरिंग वगैरह को। और कनेक्ट जो हमारा कैम है उसका भी पॉलिश वगैरह होगा। देखिए, लगभग पूरा गाड़ी रेडी हो गया है। अब देखिए चालू करवाते हैं इस गाड़ी को। हम लोग इंजन का वीडियो इसलिए नहीं बना पाए क्योंकि थोड़ा सा रात ज़्यादा हो रहा था और मतलब कि मैं यहाँ पे था भी नहीं और लड़के लोगों ने इंजन को रेडी कर दिया। और देखिए गाड़ी का आवाज़ कितना स्मूथ है, गाड़ी में कोई दिक्कत भी नहीं है। गाड़ी में बिल्कुल स्मूथ आवाज़ है। गाड़ी को ऐसे पता भी नहीं चल रहा है गाड़ी चालू है या बंद है। चलो एक्सीलेटर कम करो। लगभग गाड़ी रेडी है, इसको थोड़ा सा इंटीरियर वगैरह करवा देते हैं। गाड़ी पूरी गंदी थी, वायरिंग वगैरह पूरा काम हो गया है इसमें। अब इंटीरियर वगैरह करवा के कस्टमर को गाड़ी को बस डिलीवर करना है। देखिए, इसमें इंजन का काम था, इंटीरियर का तो बात हुआ था नहीं कस्टमर से, लेकिन फिर भी गाड़ी जब इंजन का काम करवा के दे रहे हैं तो गाड़ी इस स्थिति में दें कि कस्टमर उसका यूज करे। तो इसको इंटीरियर वगैरह हम लोग करवा देते हैं, कोई पैसा उसका चार्ज नहीं करते हैं। लगभग इस गाड़ी में बिल बन ही गया लगभग 25-30 हज़ार 35 हज़ार रुपये का, पूरा इंजन का काम करवाने में। देखिए, ये गाड़ी एक स्कूल के टीचर की है, इसलिए इंडियन फ्लैग हम लोगों ने यहाँ पे डाला है क्योंकि हमारे टीचर्स का बहुत बड़ा योगदान होता है हमारे लोगों को पढ़ाने में, बच्चों को पढ़ाने में।
और गाड़ी को पूरा वॉश करवा के कल गाड़ी को हम लोग डिलीवर कर देंगे दोस्तों।